अपना ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ब्राउज़र के एड्रेस बार पे आपको लिखना है www.keybar.com और स्लैश दे देना है फ्रंट स्लैश। तो keybar.com जो है वो एक टाइपिंग टेक्स्ट का एक वेबसाइट है जहाँ पे आप अपना टाइपिंग टेस्ट और टाइपिंग लेसन्स आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। स्टार्ट टाइपिंग प्रैक्टिस आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप पार्टिसिपेट इन मल्टीप्लेयर कंपटीशन पे भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उनके साथ भी मज़े ले सकते हैं। और ये जो है अपना प्रोफाइल है, आपका प्रोफाइल है कितना स्पीड आपका डे बाय डे इंक्रीज़ हो रहा है और घट रहा है वो भी आपको यहाँ पे पता चलेगा। और ये है अपना हाई स्कोर, आप अपना हाई स्कोर भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि आप लर्न टच टाइपिंग विथ keybar.com, व्हाट मेक्स keybar.com इफेक्टिव टाइपिंग ट्यूटर, इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों। इसको पढ़ भी सकते हैं तो इस पर आपका बेनिफिट ही होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं स्टार्ट टाइपिंग प्रैक्टिस। तो आपको कहाँ पे क्लिक करना है? स्टार्ट टाइपिंग प्रैक्टिस पे क्लिक करना है। तो दोस्तों स्टार्ट टाइपिंग प्रैक्टिस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि एक लेआउट यहाँ पे निकल के आया है। तो इस लेआउट को पहले समझ लेते हैं, उसके बाद में थोड़ा सा देख लेंगे टाइपिंग किस तरह से होता है और उसका काउंटडाउन किस तरह से होता है। तो दोस्तों इस यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि इस लेआउट के ऊपर पे आप यहाँ पे देख सकेंगे जैसे कि स्पीड है। तो स्पीड मतलब अपना 31 वर्ड पर मिनट, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे स्पीड किस तरह से काउंट होता है 18 वर्ड पर मिनट, मतलब वर्ड पर मिनट पे आपका स्पीड जो है वो काउंट होता है। तो मैंने यहाँ पे इस वीडियो को बनाने से पहले एक दो बार यहाँ पे टाइप किए थे, तो यहाँ पे मेरा एक स्कोर दिखा रहा है जैसे 31 स्पीड है। तो ये वाला स्कोर तो आपका नहीं रहेगा, आपका तो और भी बेटर रहेगा। और डे बाय डे अगर आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपका स्पीड जो है वो 31 के बजाय और भी बहुत ऊंचाई तक आपको ले जाएगा। तो स्पीड आप यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं जो आपका पर डे स्पीड कितना गेन हो रहा है। जितना गेन होगा वो वाला गेन आपको यहाँ पे दिखाता जाएगा। अगर आप टाइपिंग करते वक्त कुछ एरर आ जाता है तो यहाँ पे आपका एरर आ जाएगा, नंबर ऑफ एरर्स आपको यहाँ पे दिखाएगा और उसका गेन भी दिखाएगा। आपका एरर क्या ज़्यादा हो रहा है डे बाय डे या घट रहा है ये भी दिखाएगा आपका। यहाँ पे आपका स्कोर निकल के आ चुका है जैसे कि आपने 31 वर्ड पर मिनट अपने टाइप किए हैं। तो इस तरीके से आपको एक स्कोर मतलब एक मार्क्स भी आपको देता है आपके टाइपिंग के ऊपर। तो इस तरह से आप अपना स्कोर भी बना सकते हैं और उससे आप क्या कर सकते हैं मल्टीप्लेयर जो है ओपोनेंट के साथ अगर आप कंपटीशन करेंगे तो उस पर बेनिफिट आता है। तो वो मैं बाद में और एक वीडियो बना के दिखा दूंगा किस तरह से आप मल्टीप्लेयर के साथ कंपटीशन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप स्कोर देख सकते हैं, एरर देख सकते हैं और अपना स्पीड जो है डे बाय डे किस तरह से इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है ये भी आप यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे और एक चीज़ है, यहाँ पे क्लिक करके आप ये जो लेआउट का थीम है उसको लाइट और डार्क थीम पे कन्वर्ट भी कर सकते हैं। जैसे ये डार्क मोड हो गया और ये लाइट मोड हो गया। तो आप लाइट मोड हो या डार्क मोड हो कोई भी थीम आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जिस तरह से भी आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप अपना थीम जो है उसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा लर्निंग मोड जो है, लर्निंग मोड में पहला ऑप्शन जो है वो है बिगिनर के लिए गाइडेड लेसन। गाइडेड लेसन मतलब आपको ऑटोमेटिकली कुछ सेंटेंस जनरेट, कुछ वर्ड जनरेट करके आपको देता रहेगा। उस पर आपका पूरा कीबोर्ड का जो अल्फ़ाबेट है सब यहाँ पे शामिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप पूरा अल्फ़ाबेट को प्रैक्टिस करते रहेंगे, कीबोर्ड का प्रैक्टिस करते रहेंगे और वर्ड पर मिनट भी आपका काउंट होता रहेगा। तो इस तरह से आपका डे बाय डे जो प्रोग्रेस है वो बढ़ता चला जाएगा। उसके बाद में थोड़ा बहुत एडवांस होने के बाद आप एडवांस मोड पे भी जा सकते हैं। कोई भी किसी भी वेबसाइट से आप टेक्स्ट को इंपोर्ट करके उसको भी यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। थर्ड वन इज़ प्रोवाइड योर ओन कस्टम टेक्स्ट। ये ऑप्शन अगर आप एक्टिव करते हैं तो आप अपना खुद का स्टोरी हो या खुद का मैटर हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं और उसके ऊपर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों और दो चीज़ है जिसको आप पहले तो आपको यूज़ मतलब यहाँ से थोड़ा बहुत करना है। जैसे इसको आप पूरा कर सकते हैं। अगर आपको ये जो सेंटेंस है ये ज़्यादा छोटा नज़र आए तो आप इसको अल्फ़ाबेट साइज जो है उसको बढ़ा सकते हैं।
और यहाँ पे है एक्सटेंड लेसन लेंथ, मतलब आपका जो लेसन आएगा ये वाला चीज़ आपका लेसन के रूप पे आएगा, उसको आपको टाइप करना है। अगर इस लेसन को आपको थोड़ा सा और भी बड़ा करना है तो आप एक्सटेंड लेसन लेंथ को बड़ा कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल तो छोटा ही रखते हैं हम लोग। इसके बाद में जब आपका स्पीड जो है वो मिनिमम 120 या 150 के आसपास हो जाए, तब आप ये दो ऑप्शन जो है इसको यूज़ करके इसको भी प्रैक्टिस करके अपने ग्रिप पे लेना है। एनेबल कैपिटल लेटर्स, एनेबल कैपिटल लेटर्स अगर आप इस ऑप्शन को एक्टिव करते हैं तो आपको जो सेंटेंस दिया जाता है, मतलब आपको जो वर्ड दिया जाता है टाइपिंग के लिए, उस पर आपका कैपिटल लेटर भी शामिल हो जाएगा। एनेबल पंक्चुएशन कैरेक्टर्स, इसको अगर आप एक्टिव कर लेते हैं तो पंक्चुएशन मार्क भी आपको यहाँ पे शामिल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये मेरा रिक्वेस्ट है, आप सबसे पहले ही आप इतना एडवांस लेवल तक प्रैक्टिस मत कीजिएगा, क्योंकि आपका स्पीड जो है वो घट जाएगा और आपका जो टाइपिंग रूल है उस पर आपका मतलब खामियां आ जाएगा। तो दोस्तों पहले आप इसको ऑफ ही रखिए और आप मिनिमम आपका टाइपिंग स्पीड जो है वो 150 के आसपास ले जाइए। उसके बाद में ये दोनों चीज़ आप एक्टिव करके उस पे भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं अभी टाइपिंग, थोड़ा सा टाइपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे डन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा यहाँ पे वर्ड आ चुका है। अभी यहाँ पे आपको टाइप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि ये अंडरस्कोर का जैसा लग रहा है, लेकिन ये अंडरस्कोर नहीं है, इसको स्पेस कहते हैं। मतलब यहाँ पे आपको स्पेस मारना है, जैसे TERN, उसके बाद में आपको स्पेस मारना है, अंडरस्कोर नहीं देना है। इस तरह से आपको टाइप करते जाना है। तो फिलहाल तो दोस्तों मैं थोड़ा धीरे धीरे कर रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आपको करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने अभी एक जो लेसन है उसको कंप्लीट कर लिया। तो मेरा स्पीड जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपका जो यहाँ पे रेटिंग था वो रेटिंग बिल्कुल चेंज हो चुका है, आपका स्कोर भी बढ़ चुका है। तो इस तरह से आपको 1 बाय 1 लेसन जो है उसको रेगुलरली आप उसको टाइपिंग करते जाना है। और मतलब आप रेगुलरली आप इसको टाइपिंग को प्रैक्टिस करते रहिए और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप अपना जो टाइपिंग स्पीड है उसको बढ़ा लीजिए। तो दोस्तों ये टाइपिंग स्पीड आपको बढ़ने का बाद आप बैक पे क्लिक करके आप यहाँ पे पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं, मल्टीप्लेयर के साथ आप कंपटीशन भी कर सकते हैं। और यहाँ पे प्रोफाइल है, प्रोफाइल पे क्लिक करके आप अपना प्रोफाइल भी चेक कर सकते हैं, जो कितना वर्ड आपने अभी टाइप किए। जैसे यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे निकल के आ चुका है, जैसे हमने यहाँ पे टोटल आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ये मेरा टोटल 54 सेकेंड का है। तो इसमें हमने 2 सैंपल को ट्राई किए हैं और मेरा स्पीड 31 वर्ड पर मिनट है और एवरेज स्पीड 27 वर्ड पर मिनट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल टाइम स्टैटिस्टिक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 मिनट 51 सेकेंड्स हमने यहाँ पे टाइप किए हैं। 6 सैंपल हमने ट्राई किए हैं और मेरा स्पीड वही का वही 31 वर्ड पर मिनट। और एवरेज स्पीड भी घट चुका है, पहले एवरेज स्पीड मेरा था 27, अभी यहाँ पे एवरेज स्पीड 24 हो चुका है। तो दोस्तों आपको इस तरह का आपको स्कोरिंग कार्ड मिलेगा, आपका स्कोर कार्ड मिलेगा। तो इस तरह से आप कहाँ पे डेवलप करना है, कौन सा चीज़ को डेवलप करना है, ये भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका कंपेयर योरसेल्फ भी निकल के आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपेयर योरसेल्फ। तो यहाँ पे आपका स्टैटिस्टिक्स भी यहाँ पे निकल के आ चुका है। तो इस तरह से आप अपना स्कोर कार्ड जो है इसको आप देख सकते हैं। तो ये हो गया आपका प्रोफाइल। तो इस पे प्रोफाइल पे आपका टोटल डाटा जो है वो रेगुलरली अपडेट होता जाएगा। और यहाँ पे क्लिक करने से, हाई स्कोर पे क्लिक करने से आपका हाई स्कोर दिखा देगा। मतलब हाई स्कोर दिखा देगा मतलब ऐसा नहीं आपका नहीं दिखाएगा, मतलब टोटल वर्ल्ड वाइड। तो वर्ल्ड वाइड आपका कौन कौन खेल रहा है, कौन कौन इस keyword.com को यूज़ कर रहा है और उसका स्पीड कितना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी इसका जो
इसका आपका स्पीड है 124 वर्ड पर मिनट और 620 कैरेक्टर पर मंथ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो बंदा है इसका ये वाला स्पीड है। और उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं ये जो नेक्स्ट रैंकिंग पे जो है उसका 262 वर्ड पर मिनट है और उसका 1308 कैरेक्टर पर मंथ है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसको आप यहाँ पे टॉप स्कोरर हाई स्कोरर का भी लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, वर्ल्ड वाइड कौन आगे जा रहा है और इस सब से आप बीट भी कर सकते हैं, मतलब कंपटीशन भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत कम ही मिलेगा आपको 31 या 20 का आसपास, मतलब अंडर 50 का बहुत कम ही मिलेगा। देखिए टॉप 20 पे कहीं पे भी अंडर 50 का नहीं है। तो दोस्तों इस लेवल पे अगर आपको जाना है तो आपको जल्द से जल्द आपको 110 या 150 तक आना है। उसके बाद में रेगुलरली अगर आप प्रैक्टिस करते जाएंगे 1 आवर्स to 1.5 आवर्स तो आपका टाइपिंग स्पीड यूं ही आ जाएगा। और यहाँ पे पार्टिसिपेट इन मल्टीप्लेयर कंपटीशन पे अगर करेंगे तो आपका सर्वर के साथ कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद आप यहाँ पे लेसन आएगा और उसको टाइपिंग स्पीड करते रहिएगा और मॉनिटर भी कर सकते हैं। तो इसको बाद में देखते हैं क्योंकि हम अभी कंपटीशन के लिए एलिजिबल नहीं है, तो इसके लिए बाद में इसको देखना है। तो दोस्तों आज के लिए यहाँ तक। तो उम्मीद है आप टाइपिंग स्पीड बहुत जल्द से जल्द अपना स्पीड जो है उसको बढ़ाओगे और बढ़ाने के बाद एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा ये कितना यूज़फुल है आपके लिए। तो थैंक यू वेरी मच। तो दोस्तों इस फ्री ऑनलाइन टाइपिंग प्रैक्टिस को आप नहीं भूलिएगा, कभी भी नहीं भूलिएगा और यहाँ पे जितना हो सके उतना आप टाइम स्पेंड करके अपना स्पीड जो है उसको इंक्रीज़ कीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों। और मेरे चैनल पे बहुत सारा अलग अलग सा टॉपिक्स के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है, तो आप इसको भी यहाँ से भी आप कुछ ट्यूटोरियल आप ले सकते हैं, जैसे कंप्यूटर का बेसिक ट्यूटोरियल वगैरह सब कुछ है और फोटो एडिटिंग का भी है। तो आप धीरे धीरे यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर कंप्यूटर ट्यूटोरियल किसी कंप्यूटर के ऊपर कोई भी ट्यूटोरियल अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिएगा। मैं 100% ट्राई करूँगा आपके लिए वो वाला वीडियो मैं अपलोड कर दूँगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपने मेरे इस वीडियो को पसंद किए हैं तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक करके इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट पे ज़रूर लिखिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों।